सबके साथ जब भी घूमने जाती हूँ, फैंस मेरे जब मिले उन्हें गले लगाती हूँ। उनका प्यार मेरे लिए ढेरों खुशियाँ लाता है, तभी तो कोई हमारे जैसा यूट्यूबर बन पाता है। भाई करीब से मुझसे पूछा नंत्या क्या तू खेलेगी, भाई करीब से मुझसे पूछा नंत्या क्या तू खेलेगी। उनमें से एक दोस्त बोला यूट्यूबर अब क्या खेले।